2016 के अंदर भारत का जो इलेक्ट्रॉनिक एसेसरीज का मार्केट था वो चीन और अन्य कंपनियों के बीच घिरा हुआ था। कुछ कंपनियों के प्रोडक्ट तो काफ़ी महंगे थे और कुछ कंपनियों के प्रोडक्ट की क्वालिटी बहुत ख़राब थी। इस चीज़ को देखते हुए जो अमन गुप्ता और समीर मेहता है, उन्होंने अपनी बोट कंपनी को लॉन्च कर दिया और B20 में 700 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट किया और आज वह भारत की सबसे पहली और दुनिया की सबसे बड़ी 5वीं ईयरवियर ब्रांड है। ये फैक्ट जानकर आपको कैसा लगा, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। धन्यवाद।